दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे दिनेश यानी हॉर्नबिल के बारे में। 1. हम बात कर रहे हैं एक पक्षी की जो भारत के कई राज्यों में पाए जाते हैं। केरल, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश और हिमालय के जंगलों में हॉर्नबिल पाया जाता है। 2. हॉर्नबिल पक्षी IUCN रेड लिस्ट में भी शामिल है। इनकी उम्र 50 साल तक होती है। 3. हॉर्नबिल का जोड़ा किसी पेड़ में बनी प्राकृतिक गुफा, दूसरे पक्षी के घोंसले या अपने ही पुराने घोंसले को दोबारा अपना घर बना लेता है। 4. आपको जानकर हैरानी होगी कि मादा हॉर्नबिल बच्चों को पालने के लिए खुद को 3 से 4 महीनों के लिए अपने घोंसले में कैद कर लेती है।